सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, हमारी नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, हमारी अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला आप सब के हाल पे रहम फरमाए और आप सबको कामयाबियाँ अता फरमाए। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक देसी नुस्खा आपके साथ शेयर करूंगा। अगर बकरी का या बकरे का या भेड़ का हाजमा ख़राब हो जाए तो क्या करना चाहिए। तो बहुत ही प्यारा टॉपिक है, आपने वीडियो को एंड तक देखना है, इंशाल्लाह इसका बहुत फ़ायदा होगा। सबसे पहले मैं अपना तारफ़ करवा दूं, मेरा नाम है तारक चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल DGF। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, हमारी वीडियो को लाइक करें और अपने फेसबुक और व्हाट्सएप के ग्रुप्स में लाजमी शेयर करें। तो दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि हम रोज़ाना की बुनियाद पर डेली 3-4 वीडियो अपलोड करते हैं। गॉड फार्मिंग से रिलेटेड काफ़ी मालूमात हम अपलोड करते रहते हैं। इंशाल्लाह आपको काफ़ी फ़ायदा होगा, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। चलते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ। अगर बकरे या बकरी को हाजमा उसका ख़राब हो जाए या बाज़ ऐसा होता है कि गंदम के जो दाने हैं वो जानवर ज़्यादा खा लेते हैं, चोरी छुपके से, फार्मर को पता नहीं चलता, तो उनका पेट काफ़ी फूल जाता है। तो ऐसे में जो है उनका जो हाजमा ख़राब होता है, तो उसके लिए मैं आपको बहुत ही आसान नुस्खा बताऊंगा। आपको दवाई की इंशाल्लाह ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, ये हमने 20 बकरियों का नुस्खा बनाया हुआ है, यानी कि अगर 20 बकरियों का है, अगर आपके पास कम हो तो आप इसको तकसीम करके कम भी कर सकते हैं। आपने सौंफ लेनी है 1 किलो, और अजवाइन का नाम भी आपने सुना होगा, ये भी 1 किलो लेनी है। और आयोडीन मिला नमक, ये तो आप सब इस्तेमाल भी करते होंगे, पता होगा अच्छी तरह से, ये आपने लेना है 50 ग्राम। और काला नमक आपने लेना है 50 ग्राम। काला नमक कई दोस्तों को नहीं पता होगा, मैं बता दूं। हम जब अमरूद वगैरह खाते हैं या फिर खीरा मूली, तो उसके ऊपर हम जो लगाने को जो हमें मिलता है वो काला नमक होता है। तो ये भी आपने 50 ग्राम लेना है। और 1 किलो गुड़ लेना है, इसको कूट लें गुड़ को अच्छी तरह से, और इसकी छोटी छोटी पिन्नियाँ बना लें। और छोटी पिन्नी जो है वो जिस तरह छोटी सी एक गेंद होती है, एक तो क्रिकेट वाली गेंद होती है, वो तो बहुत बड़ी होती है, इसका चौथा हिस्सा हो, क्रिकेट वाली गेंद का छोटा सा हो, यानी कि बिल्कुल इतनी पिन्नियाँ बना लें और उसको आप रोज़ाना दें उसके मुंह में, वो खा जाए। और उनके सामने नमक भी रखें जिसको वो चाट सकें, और कोशिश ये करें कि बर्तन में डाल के आयोडीन मिला नमक उनके सामने रखें। जो डले वाला नमक होता है, इससे जानवर के दांत बहुत ज़्यादा घिस जाते हैं, तो ये काफ़ी शिकायत मिली है दांतों की। तो आप आयोडीन मिला नमक रखें और पानी वाफर मकदार में उनके सामने रखें। तो इसके अलावा अगर मुमकिन हो सके तो जामन का एक दरख्त होता है, जामन का, उसके पत्ते इसको डालते रहें ताकि वो खाता रहे। तो इंशाल्लाह आपका जो बकरी या बकरा या भेड़, जो भी जानवर बीमार होगा, वो इंशाल्लाह बहुत जल्दी तंदुरुस्त हो जाएगा और आपको परेशानी नहीं देखनी पड़ेगी। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको हमारा आज का जो देसी नुस्खा है वो ज़रूर पसंद आया होगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, अपने फेसबुक और व्हाट्सएप के ग्रुप्स में लाजमी शेयर करें, और अपना और अपने फार्म का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। फिर मिलेंगे आपको एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।